हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, नमस्ते। तो सबसे पहले बात ये है कि ये चैनल अक्सर क्या मेरा नहीं है, ये चैनल है सिर्फ आप लोगों का। आपके प्यार से, आपकी मोहब्बत से, आपके इश्क से ये चैनल चल रहा है। क्योंकि मतलब एक बंदे के अंदर खुद के अंदर मतलब इतना टैलेंट नहीं होता है कि वो एक चैनल को आगे लेके जा सके। आप तमामी हजरात का प्यार सपोर्ट हमेशा मिलता रहेगा, और जो भी अभी तक मिला है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं आपसे यही अपील करता हूँ, यही आपसे गुजारिश करता हूँ मैं कि आप इसी तरह हमको सपोर्ट देते रहें और कामयाबी की तरफ हमको चलाते रहें। जैसे हमसे कोशिश हो रही है, हम उस तरीके से कोशिश में लगे हुए हैं। और सबसे खुशी की बात तो ये है कि हम आज सुबह सुबह का थोड़ा मौसम बहुत अच्छा था, तो हमने एक दौर बना लिया कि चलो आज कहीं घूमने चलते हैं। तो हमने दिल्ली टू आगरा की रोड अभी पकड़ी है, और अभी हम जस्ट जा रहे हैं, रास्ते के अंदर हैं। और हमारा अचानक मूड हो गया है कि चलो हमारे जो भी भाई हैं यूट्यूब के ऊपर जो भी जुड़े हुए हैं, तो हम ये चाहते हैं कि वो भी हमसे कुछ ऐसा सीखें कि वो भी आगे अपनी कामयाबी हासिल कर सकें। हम इतने बड़े तो नहीं हैं कि कुछ सिखाने के लायक हैं। तो हमारा मूड ये भी हो गया कि हम चलो वीडियो बना के यूट्यूब चैनल पर डाल देते हैं। फिर उसके बाद अब आपसे एक दरख्वास्त और है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब, लाइक, शेयर प्लीज़ मेहरबानी करके आपसे गुजारिश कर रहा हूँ। क्योंकि आपका एक लाइक से और एक सब्सक्राइब से और एक शेयर से किसी इंसान की ज़िंदगी बदल सकती है। आपका तो क्या है कि आप मोबाइल कहीं भी बैठ के चला रहे हो, सिर्फ आपको उंगली या अंगूठे से सिर्फ आपको बटन ही दबाना पड़ता है, और कोई भी बंदा हो या बंदी हो उसकी लाइफ सेट हो सकती है। तो आप इतनी सी प्लीज़ मेहरबानी करिए, और हम ऐसे ही आपके लिए नए नए वीडियो, नए नए जो भी शो होते हैं वो आपके लिए लाते रहेंगे। और आप हमें सपोर्ट प्लीज़ करते रहिए, क्योंकि आपकी मेहरबानी, आपका प्यार हमारा साथ बना रहे, बस हम यही आपसे दरख्वास्त कर रहे हैं। और फिर उसके बाद मौसम भी बहुत अच्छा है आज, और हवा भी बहुत अच्छी चल रही है, और मतलब रोड भी इतनी मतलब क्लीन है कि मतलब पेट का पानी भी नहीं हिल रहा है। इतना मतलब मज़ा आ रहा है, और मौसम भी बहुत अच्छा है। फिर उसके बाद अभी देखो तकरीबन 10:33 हो चुके हैं, और हमने ये भी इरादा कर लिया है कि हम शाम तक वापस घर लौटेंगे। और फिर उसके बाद फिर शाम को आपसे हम मुलाकात करेंगे। और ट्रक भयंकर देखो हम तरीके यहाँ से पे आ घुसा चुके चुका हैं। है। अरे ये क्या हो गया यहाँ पे, तो ओह लगता है माय मेरे को गॉड, दोस्तों ये ट्रक जो है ये शायद बहुत ही पलटी खा खतरनाक गया बिजली का है, खंभा साथ में लेकर आया है। और बहुत ही दुर्घटना खतरनाक हुई है। और यहाँ पे एम्बुलेंस भी खड़ी है, और